नमस्कार मी शाहीदेरडकर सगळ्यातील समाचार मध्ये आपल्या सर्वांचं स्वागत करतो एक विशेष बातमी कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशनच्या वतीने चिपून रेल्वे स्थानकात एक्झिक्युटिव्ह लॉज अर्थात विशेष अतिथी कक्षाची निर्मिती करण्यात आली आहे या विशेष अतिथी कक्षाचे उद्घाटन आमदार शेखर निकम सर त्याचबरोबर कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशनचे सीएमडी संतोष कुमार छा आणि इतर मान्यवरांच्या शुभास्ते त्यांच्या उपस्थितीमध्ये संपन्न झाले या निमित्ताने कमलाक्ष नाईक यांनी या कार्यक्रमाचं के आयोजन केलं होतं आणि त्यांनी आपल्या मनोगतामध्ये एकंदरीत या निर्मितीची प्रक्रिया आणि संकल्पना सांगितली आमदार शेखर निकम यांनी देखील या सगळ्या कौतुक केले त्याचबरोबर संतोष कुमार झा यांनी चुकून रेल्वे स्थानकात येणाऱ्या कालावधीमध्ये अतिशय चांगल्या पद्धतीच्या सुधारणा आणि नवनवीन कल्पना राबवण्यात येतील अशा पद्धतीचा शब्द दिला शौकतभाई मुकादम यांनी देखील शीएमडी संतोष कुमार झा यांना काही सूचना केल्या पाहुयात या कार्यक्रमातील तालुक्याचे आमदार यांच्या शिवास या ठिकाणी संतोष कॉर्पोरेशन यांच्या आहे वालोपे नगरचे प्रथम नागरिक सरपंच महोदय प्रतीक यांच्या शिवाजी देखील या ठिकाणी असणारे शेवकरभाई मोकादम यांचा देखील या ठिकाणी या ठिकाणी दीपक होत आहे सन्मान्य श्रीवास्तव सर त्याच्या देखील या ठिकाणी दीप प्रज्वलन होत आहे मान्यवरांच्या शुभास दीप प्रज्वलन

के, के सभी ऑफिशियस मीडिया एंड प्रियर पैसेंजर्स ये सब मन पूर्वक तुम सा स्वागत कर दो वी आर गैदर इयर फॉर द इनोवेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेटिव लॉन्च के आर कोकन रेलवे का जो विजन है वो हमेशा ये रहा है कि बेस्ट टू बेस्ट वो सभी पैसेंजर को दे और यही विजन को देखकर मुझे एंकरेजमेंट मिला है सुविधा देने के लिए I very really appreciate and uh, always be fascinated with the vision द your company. हमेशा यह सलाह है और मेरा भी प्रयास यही रहेगा कि हम लोग सभी पैसेंजर को अच्छी से अच्छी सुविधा देंगे। तो ये जो एक्सपीरियंस है, उसमें आपको आमतौर सुविधा के साथ एलेक्स होके यहाँ पर ट्रेन को आप वेट कर सकते हो, यहाँ पर आपको कई मिलेगा, लड़का मोबाइल में मिले� आ, यहाँ पर बैठ के आपको कुछ न्यूज़पेपर मैगजीन आप हर सब डेटा निकालने दे। के लिए और आराम से बैठ के आपको एक ही जगह पर स्क्रीन पर आपको पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं आएगी कि आपकी ट्रेन कहाँ आई और कितने बजे आएगी आपका कौन पोजिशन क्या है तो सारी सुविधा को हम लोग एक प्रोडक्ट बनाने वाला हमारे साथ ले तो ये विजन के लिए मैं सभी क्लियर प्रविजन को थैंक यू करूँगा यहाँ पर हम आए अपना टाइम निकाल के सभी को मैं थैंक यू करता हूँ थैंक यू सो मच सबसे पहले आई कोकरेले की सिंको का माननीय मंत्री ने यह कीयो तो श्रद्धांजलि अर्पित करता आज के प्रोग्राम में आयले कोकरेले के चेयरमैन संतोष सिंह यहां साहब के उनके एवले माननीय शेखर जी देखो रेलवे के सब अधिकारी मेरे सामने बैठे हुए सब मोदी मेहमान मेरे प्यारे भाई और बहन आज बड़ी खुशी की बात है और आज का दिन हमारे जिंदगी में तो याद रहेगा संतोष जहाँ जी के साथ सामने ये एटी रूप का उड़ियन डेटी रूप का हर उत्पादन हो रहा हमारे महाराष्ट्र में कोटा में एक पद्धत है कि तो जब कोई जनजा वीआईपी लॉन्च क्या उद्घाटन प्रसंगी उपस्थित रहते हैं उपकरण रेलवे के सीएमडी संतोष कुमार दास त्याग बरवा चीफ इंजीनियर आशुतोष श्रीवास्तव ज्याने आताच आपलं मनोगत व्यक्त केलं आणि तो कोकण रेल्वे निगडीत काही विषय असेल तर प्रभावीपणे मानणारे आमचे शोकतभाई मुकाजम ते माझी सभापती म्हणूनही काम केले आमच्या वाळूक गावचे म्हणजे जे स्टेशन आहे जे आदित्य आमचे सरपंच आहे ते प्रतीकजी उपस्थित असलेले कांबळे साहेब सर्व स्टाफ कर्मचारी वर्ग इथे उपस्थित असलेले दादासाहेब साळवी तालुक्याचे अध्यक्ष आमच्या अभिषेक कसा वालोपे गावातील देखील सर्वच प्रतिष्ठित मान्यवर आणि त्यांच्यामुळे खरं म्हटलं तर आज इथं स्टेशन आहे त्या ता सगळ्यांच्या कमी गेलेले बऱ्यापैकी पुढे आज उपस्थित आहेत ते सर्वच उपस्थित त्याचबरोबर प्रवासी बंधू आणि भगिने सांगितलं ते खरं आहे की आज एक खूप आनंदाचा क्षण आहे या निमित्ताने आपणही त्रिपूर रेल्वे स्टेशनला भेट दिले अनेक गोष्टी आहेत ज्याचा उल्लेख शौकतबाईने केला तो आम्ही सगळे मी शौकबाई आणि इथले काही प्रवासी संघटना ज्यांना काही अडचणी आहेत त्यासंबंधी तुमची आम्ही नक्की भेट घेऊ आणि ते ते प्रश्न आपण नक्की सोडवाल कारण आपला अप्रोच खूप चांगला आहे एक दोन वेळा आपल्याशी भेटायचा योग आला होता त्या त्यावेळी छोट्या छोट्या गोष्टी तातडीने आपण पूर्ण केल्या संगमेश्वरच्या रेल्वेच्या थांब्याचा असेल चिपळूण मध्ये वंदे भारत थांबावी म्हणून आमचा आग्रह आणि त्यासाठी देखील आपण दिलेला प्रस्ताव देखील पाठवला काय कशा पद्धतीने करा तर कर चिपळूण हे सगळ्या त्या त्या कोकणपट्टीच्या स्टेशनमध्ये सर्व गावांना आजूबाजूला जोडणार आणि इंडस्ट्रीला जोडणार एक मोठं स्टेशन आणि या स्टेशनच्या इंटरनल ही काही सुविधा आहेत त्या देखील आपण निश्चितपणे मी आजच्या दिवशी या माध्यमातून आदरणीय मुख्यमंत्री अजितदादा उपमुख्यमंत्री आणि फडणवीस उपमुख्यमंत्री आणि या राज्याचे बांधकाम मंत्री रवींद्रजी चव्हाण साहेबांना पण मनापासून धन्यवाद दे की रेल्वे स्टेशनचा बाहेरचा जो काही सगळा भाग डेव्हलप झालाय सुशोभीकरणासाठी आज घेतलाय ह्या सगळ्यांना पाठपुरावा केल्यानंतर चिपळून तर एक सिमेंटचा रस्ता द्यावा एवढीच आमची मागणी होती पण त्यांनी सगळे स्टेशन रिपेअरिंग करण्याची भूमिका त्यावेळी नरेंद्र चव्हाण साहेबांनी घेतली आणि त्यांनी घेतलेल्या भूमिकेमुळे बाहेरचं सुशोभीकरण पण जवळजवळ पूर्ण होत आलं येत्या काही दिवसात त्याचंही उद्घाटन होईल जेणेकरून आपल्यालाही खूप चांगल्या पद्धतीचं रेल्वे स्टेशन पुढच्या काळात बघायला मिळेल आपल्या देखील काही सोयी सुविधा आहेत साहेब आपण एखादं त्यांना पत्र आणि रिक्वेस्ट केली तर ते आताही काम करायला तयार आहेत पण आत आपल्या एरियात असल्यामुळे त्यांनी काल तिथं लक्ष दिलं नाही कारण आपल्या लाईन्स समजा पाईप लाईन्स या निगडीत सगळ्या विषय त्यामुळे तेही ते काम खरं निश्चितपणे होईल मी आजच्या दिवशी आपल्याला मनापासून शुभेच्छा देतो की एक चांगला लॉन्च आज इथं आपल्या सगळ्यांच्या सेवेत उपलब्ध झाला सर यानिमित्त मी एकच विनंती करेन आपल्याला की आता आपल्याकडे भरती चालू आहे त्यामध्ये स्थानिकांना प्राधान्य देण्याचा विषय तर निश्चित आहे ज्यांनी गेला त्यांचाही विषय तेवढाच महत्वाचा आहे आणि त्याचबरोबर आमच्या कोकणातले जे राष्ट्रीय खेळाडू आहेत त्यांना देखील प्राधान्याने नोकरीमध्ये समाविष्ट करण्यासाठी आपल्या माध्यमातून प्रयत्न व्हावेत एवढी एक विनंती मी आपल्याला करतो फार वेळ आपला घेत नाही सगळ्यांना मनापासून शुभेच्छा देतो आपणही सगळे लोक फार मोठं मला वाटतं काही निमंत्रण न देता एका बातमीवर सगळे आलात त्याबद्दल तुम्हालाही मनपूर्वक धन्यवाद देतो आणि कोकण रेल्वेचे सर्व कर्मचारी इथे असलेले सगळे यांनाही खूप खूप शुभेच्छा देतो कारण हे सगळेजण प्रवाशांसाठी खूप मो महत्वाचे आणि त्या पद्धतीचं काम पण गेले काही वर्ष सातत्याने करत आलेले आहे त्यामुळे सगळ्यांना शुभेच्छा देतो हा देखील अतिशय चांगल्या पद्धतीने नाईक साहेब आहेत ना

आदरणीय श्री शेखर निकम जी सामानीय मंच पर उपस्थित आप सभी के प्रिय शौकल भाई हमारे आपके गांव के प्रिय सरपंच जी श्री प्रतीक जी हमारे चीफ कमर्शियल मैनेजर आशुतोष श्रीवास्तव कोंकण रेलवे के सभी अधिकारीगण हमारे रीजनल रेलवे मैनेजर रवीन कामले जी और आप सभी हमारे प्रिय यात्री हैं सभी सम्मानित हैं। सबसे पहले मैं कोंकण रेलवे की ओर से और व्यक्तिगत रूप से अपनी तरफ से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। बहुत सारी बातें कही गई मन से मैं एक एक करके उन सब चीजों को एड्रेस करने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले शौकत भाई ने कहा कि हम अतिथियों को यहाँ पर पानी पिलाते हैं और चिप्लू में ऐसा स्टेशन है जहाँ पर सभी गाड़ियों में वाटरिंग की सुविधा है तो मैं ये कहूँगा कि आप सिर्फ अतिथियों को नहीं आप जिन्हें नहीं जानते आप उन्हें भी पानी पिलाते ये आपका बड़ा आने वाले दिनों में आपके यहाँ गाड़ियों की ठहराव की मांग है ख़ास करके वंदे भारत की नेत्रावती आपका हॉल हुआ वंदे भारत के लिए भी प्रस्ताव मंत्रालय को भेजा गया है और सिर्फ वंदे भारत ही नहीं आसपास के कई स्टेशनों की मांग लेकर के सम्मानीय मेरे साहब आए थे और उसमें से हमने कई सारी मांगों को मंत्रालय भेजा आप सभी को याद होगा कि रेलों के जो तो ठहराव का जो निर्णय है वो केंद्रीय सरकार करती है रेल मंत्रालय से होता है हमारा ही हमारा कार्य होता है कि उसका हम एक जस्टिफिकेशन कमर्शियल जस्टिफिकेशन और ऑपरेशनल फिजिबिलिटी उसको डिसाइड करके हम बोर्ड को भेजते हैं ऐसी बहुत सारी गाड़ियों का भेजा गया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि उनमें से निश्चय ही कुछ गाड़ियों के ठहराव को मंजूरी मिलेगी चिपलू स्टेशन पर अगर आप देखें तो आपका जो प्लेटफॉर्म नंबर दो और तीन है उस सिर्फ एक लाइन है दूसरी तरफ ट्रैक नहीं है इस साल के अंत तक आपको वहाँ एक नया ट्रैक मिलेगा और आपकी गाड़ियाँ दो नंबर और तीन नंबर दोनों पे आ सकेंगी मुझे ये बताया गया कि यहाँ पर ज़्यादातर लोग सिटी साइड से जब आते हैं तो उनको पैदल आना पड़ता है क्योंकि कोई स्टेशन अप्रोच नहीं है और अगर स्टेशन के इस तरफ आ भी जाए तो कोई टिकट विल्डर नहीं है एक महीने के भीतर दूसरे तरफ भी आपको 24 फोर बाई सेवन टिकट की सुविधा उपलब्ध जाएगी। मुझे ये बताया गया कि इसके लिए आपको सौ से डेढ़ सौ रुपये खर्च करने पड़ते हैं मेन स्टेशन अप्रोच में आने के लिए तो ये असुविधा आपकी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी अधिक से अधिक हमें एक महीने का इसमें समय लगेगा स्टेशन की बहुत सारी सुविधाएं हैं जिसको हमें बढ़ाना है आपको ज्ञात होगा कि महाराष्ट्र में सैंतीस स्टेशन है कोंकण रेलवे में इन सैतीस स्टेशन पर महाराष्ट्र सरकार ने और कोकण रेलवे ने मिलकर के एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया और अभी बारह स्टेशनों पर बहुत जोर से काम चल रहा है आपके पूरे स्टेशन डेवलपमेंट का जिसका की पूरा फ्रंट ससा डेवलप हो रहा है मुझे आपको बताते हुए खुशी होगी कि तीन स्टेशनों पर यह कार्य पूरा हो गया उसका उद्घाटन भी हुआ आज भी एक कूडान स्टेशन पर है माननीय रवि चौहान जी का कल उनका कॉल आया था कि उड़ान भी आना है लेकिन फिर हमने इनसे कहा कि एक ही समय में दोनों जगह पहुंचना असंभव होगा तो हमारे दूसरे हमने अपने, अपने डायरेक्टर को वहाँ भेजा है कुड़ाल जहाँ पर आज इनेशन है तो पहले चरण में इन बारह स्टेशनों का सौंदर्यीकरण होगा पी डब्ल्यू डी और के माध्यम से सभी साइंटिस्ट जो महाराष्ट्र के स्टेशन है उसका सौंदर्यीकरण होगा और मैं माननीय शेखर निगम जी के माध्यम से एक बार फिर से पी डब्ल्यू डी से एक और बैठक करना चाहता हूँ और जैसा कि समझौता ज्ञापन तो स्टेशन के बाहर की फसाद के लिए हुआ वैसे ही दोनों संस्थान मिल करके स्टेशन के अंदर भी तो बहुत सारी सुविधाओं का हम स्वागत करेंगे मैं आपको विश्वास दिलाता स्टेशन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण स्टेशन कुंभन रेलवे के टॉप पांच स्टेशनों का चेपन स्टेशन है और उसके हिसाब से यहाँ पर निश्चय ही और अधिक सुविधाओं को बढ़ाने की जरूरत है इसी कड़ी में सबसे सस्ते दाम पर आपके यहाँ ये एक एग्जीक्यूटिव लाउंज का आज उद्घाटन तो हुआ जिसका जिसका लाभ आप उठा सकेंगे पचास रुपये सिर्फ पचास रुपये प्रति घंटे में आप इस एयर कंडीशन लाउंज में आरामदायक कुर्सियों पर फ्री वाईफाई के साथ वेलकम ड्रिंक के साथ अखबार पढ़ते हुए बिना किसी परेशानी के आपके आने वाले ट्रेनों के आवाली सूचना देखते हुए विश्राम करते हुए और अपनी गाड़ी में प्रस्थान कर सकते हैं ये सुविधाओं में पहली कड़ी है अगले वो डेढ़ खेल रत्नागिरी में भी अगले डेढ़ से दो महीनों में हम इस कार्य को संपादित कर लेंगे हमारा प्रयास रहेगा कि कंकम रेलवे के जितने भी मालूम रोड स्टेशन हैं तो उन सब पर पहले चरण में इस सुविधा को हम आपके लिए लाभ

आपके लिए ही ये सारी सुविधाएं हैं लेकिन कोपन रेलवे की पूरी संख्या है पांच हजार तीन सौ कर्मचारियों अधिकारियों की सब करके हमारे पास जो लाइन इजेंस के अप्लीकेशन है वो करीब पच्चीस हजार है उससे भी ऊपर है तो आप समझ सकते हैं कि सभी को एक साथ जॉब देना कितना मुश्किल काम है हमारा ये हमेशा प्रयास रहता है और रहेगा कि जितने भी वेकेंसी क्रिएट होती है उससे प्रथम वजता हम लैंड यूजर को दें अपनी पॉलिसी के हिसाब से हमारे पास बहुत सारे प्रतिवेदन आते हैं लेकिन ये आपको आज बताना आवश्यक था कि जो डिमांड सप्लाई का रेशियो है बहुत ही एडवांस है फिर भी हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि जो प्रथम वरीयता का लैंड यूजर को है उसको हम ले जाए कुछ और डिमांड्स रखी है कि अप्रोच रोड स्टेशन पर तो थोड़ी अच्छी लाइटिंग हो बड़ा कवर शेड और पड़ जाए निश्चय ही आने वाले दिनों में हम इसको और बढ़ाएंगे मैंने एक और अपील की है माननीय एन साहब से भी माननीय सांसद से भी कि हमारे बहुत सारे स्वयं सेवी संस्थाएँ हैं एन जी ओज हैं अगर कुछ के नाम लू जो कि ऑलरेडी हमारे साथ काम कर रहे हैं स्टेशन डेवलपमेंट में तो उनसे भी अपील होगी कि बहुत सारी सुविधाओं को स्वयंसेवी संस्थाओं के सहयोग के माध्यम से भी क्षेत्रों के के रत्नागिरी ऐसे स्टेशनों पर संघेश्वर सिंधु जो भी बढ़ाया जा सकता है इसमें भी आपका सहयोग अपेक्षित है अंत में मैं आपको एक फिर से एक बार बधाई देता हूँ कि आप के लिए सुविधा यहाँ पर हुई है गंगा तो गांधी के द्वारा इसका भरपूर लाभ उठाएं और आपके इतने अच्छे लोकप्रिय नेता हैं माननीय शिखर विक्रम जी जो ना केवल अच्छे नेता हैं बहुत अच्छे इंसान हैं बहुत मददगार हैं तो इनके सहयोग से हम कोशिश करेंगे कि महाराष्ट्र सरकार और केंद्रीय सरकार दोनों से ही जितनी भी मदद उनके रेलवे के लिए आ सके और उससे जितनी ज़्यादा सुविधाएं आपके लिए हो सके उसका मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ मैं पूरी तरह से प्रयास करूंगा बहुत धन्यवाद